कैसे हो आप सभी? आप सबका स्वागत है सीखो सरल विद कीर्ति गोयल। ये मेरी फ्रेंड है सुरीली। आज हम करेंगे साउंड ऑफ ई। साउंड ऑफ ई। मेरा चैनल जरूर लाइक और सब्सक्राइब करिएगा एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर द नोटिफिकेशन। बच्चों, ये है व्हील एक्टिविटी, वॉवल साउंड ई की व्हील एक्टिविटी। रूल्स तो पता ही है, मेरे पीछे पीछे जोर जोर से बोलना और वीडियो को एंड तक जरूर देखना। इन सारे वर्ड्स को मैंने एंड में लिखा है ताकि आप उसको अपनी नोटबुक में राइट करके रिवाइज कर सको। नाउ लेट अस स्टार्ट। HEN hen, HEN hen। TEN ten, TEN ten, number 10। PEN pen, PEN पेन, पेन जिससे आपकी मैम लिखती है। MEN मैन, MEN मैन। बच्चों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। I hope this video was helpful for you. Like my video, subscribe my channel Sham Devani Kirti Goyal, press the bell icon. Thanks for watching.